होते हैं। चलिए, तो ये क्या है हमारे पास, हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl, और ये हमारे पास क्या है, एल्यूमिनियम फॉइल जो कि मेटल है, एल्यूमिनियम। ठीक है, इसको हम डाल देंगे इसमें। कल हमने रिएक्शन पढ़ी थी इसकी, जब एल्यूमिनियम या मेटल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, हाइड्रोजन गैस। ठीक है, दिख रही रिएक्शन? चलिए चेक करते हैं। सबसे अंदर बंद करो सर। आप भी और लगाओ सर। फिर वापस से मिलाओ। वापस से मिलाओ। बस उसमें और डाल दो सर, अभी एल्यूमिनियम को और डाल दो सर, होएगी और तो ये कौन सी गैस है? माचिस भी गिरी हुई है। और डालो सर एल्यूमिनियम। मैंने कहा था ना पॉप साउंड नहीं आता है, ऐसा साउंड आता है इसमें। और डालिए सर एल्यूमिनियम। सर इस बार है ना सर बंद करना, ताकि बहुत सारी इकट्ठी हो जाए ना, फिर लगाना हो। ऊपर वाला है लगाओ सर। भाई जो भी है आपके सामने ही है। मेरा इस बार नहीं हो गया। बस सर बस हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला बस। ठीक है भाई, देख लिया? ये वाला चलाने की कोशिश की।